Good morning, students. How are you all? Students, this is your phonics class. In previous videos, we have learned about many alphabets A, B, C, D, E, F. 6 alphabets के बारे में हम previous videos में learn कर चुके हैं. Now it's time for alphabet letter G and H. Letter G and H. So, move to our story about G. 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 Gauri. One girl named Gauri. There was one girl. Her name was Gauri. She likes to eat guava and grapes. Gogo goat is her very good friend. One day, they both met, Gauri and Gogo met Ginny the goat. Ginny the goat. She was very sad. They said, "What happened, Ginny?" Ginny said, "I want to eat green grass and want to go ग्रीन गार्डन." क्या है स्टोरी? एक गर्ल थी जिसका नेम गौरी था. उसको क्या क्या पसंद था? गुआवा और ग्रेप्स खाना बहुत अच्छा लगता था. गोगो गोट उसकी बहुत अच्छी फ्रेंड थी. एक दिन गौरी और गोगो गोट किससे मिले? गिन्नी द गोट से. गिन्नी भी एक गोट थी और जो बहुत सैड बैठी थी. तो गौरी और गोगो ने गिन्नी से पूछा, क्या हुआ गिन्नी? गिन्नी सेड, मुझे ग्रीन ग्रास खानी है और ग्रीन गार्डन में जाना है. तब गौरी और गोगो ने गिन्नी को ग्रीन ग्रास दी. और जब खुशी से गिन्नी ने वो ग्रास खाई तो ग्रास खाते में कैसी वॉइस आई? ग ग ग ग ग ग. यस, ग ग ग इज द साउंड ऑफ जी. देन उन दोनों ने गिन्नी को कहाँ छोड़ा? गार्डन में. और सब हैप्पी हो गए. यस, तो व्हाट इज द साउंड ऑफ G, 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 G. See? G, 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 Gauri. G, G, girl. G, G, guava. G, grapes. G, G, go. G, goat. G, Guinea. G, goat. G, green. G, grass. G, garden. ओके, तो अच्छी थी ना स्टोरी? गौरी और गोगो ने मिलकर क्या की? गिन्नी की हेल्प की. उसको ग्रीन ग्रास खिलाई. ओके, नाउ टाइम फॉर एच. अब एच के लिए भी एक स्टोरी करते हैं. क्विक एंड इंटरेस्टिंग स्टोरी. होबो द हॉर्स. होबो कौन था? हॉर्स. कहाँ रहता था? हाउस में. उसका हाउस हिल्स पे था. ही लव्स टू हेल्प अदर्स. उसको सबकी हेल्प करना अच्छा लगता था. वन डे होबो द हॉर्स क्या किया उसने? हैट वियर करके जा रहा था. रास्ते में उसे कौन मिला? ही मेट विथ हैन. किससे मिला वो? हैन से मिला. हैन ने बताया, क्योंकि वो सबकी हेल्प करता था, कि हिप्पो और हेयर आर फाइटिंग टुगेदर. एक साथ फाइट कर रहे हैं दोनों. एक दूसरे से फाइटिंग कर रहे हैं. तब होबो वहां गया
और उनकी फाइटिंग बंद कराई, उनको समझाया और दोनों क्या बन गए, फ्रेंड बन गए। एंड देन दे शेक हैंड्स, उन्होंने हैंड शेक किए। एंड दे स्टार्टेड हॉप हॉप हॉप। जब वो हॉप कर रहे थे तो कैसी साउंड आ रही थी, ह ह ह ह ह ह। ओके, तो दैट्स अ साउंड ऑफ एच। एच की क्या साउंड है, ह ह ह ह। होबो, ह हॉर्स, ह हाउस, ह हिल, ह हेल, ह hat, ह hen, ह hip, ह hair, ह hippo, ह hair, ह hand, ह hop. ओके किड्स, आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड। इंटरेस्टिंग स्टोरीज है ना, और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसके थ्रू हम आगे आगे सारी रीडिंग सीख जाएंगे। बाद में हम इन्हें मिक्स करके एक साथ सारे साउंड्स को मिक्स करके रीडिंग भी सीखेंगे। सो रीड, व्हाट इज द साउंड ऑफ जी, ग ग एच ह ह। I hope kids you all have understood these topics very clearly. So read them again and again and do practice at your home. Bye. Have a good day. Enjoy your festivals.